जय जगन्नाथ सारे तो बहुत दिन या वीडियो बनाऊली तो बहुत दिन पर आज वीडियो बनाऊँगी। तो आज गोटे सामसंग गोटे सेमी ऑटोमेटिक वाशिंग मशीन गोटे कम्प्लेन आसी नुआ मशीनटा सर कहते नुआ मशीन 2 मास हो तो सीटा कौन चलू ना कौन देखा जा चलता। तो ये सामसंग 7 kg मशीन अच्छे सेमी ऑटोमेटिक मशीन अच्छे। तो देखिए जरी भी खोला है डोर नुआ मशीनटा बिल्कुल यूज भी करना देखिए कौन प्रोब्लेम हो। तो ये बैक कवरटा मैं खोल देसी या करेन्ट सप्लाई दवा करेन्ट सप्लाई दे चेक करियो कौन प्रोब्लेम हो। तो ये मो वाश टाइमर ऑन कर वाश टाइमर ऑन कले कि पल्सर बोलू ना कि मोटर हल्का साउंड आसे। तो स्क्रूड्राइवर से बुलेगा देखिए स्क्रूड्राइवर बुलेगा पूरा हल्का बुले तो मैंने मोटर ठीक अच्छे आम मोटर कैपेसिटी वीक अच्छे बोधे से मोटर बुलो ना मोटर बुले पार ना। तो कन्फर्म आम स्पिनटा को चेक करदे तो स्पिनटा को चेक करदे तो स्पिनटा भी स्टार्टिंग में बहुत स्लो हो कन्फर्म आम वाशर जो बेल्ट अच्छी तो खोलदे देखिए जो मोटर फ्रीली बुली बेल्ट खोला बुली पाचे नहीं आम जो कन्फर्म हो कैपेसिटी प्रोब्लेम अच्छी कौन बेल्टा खोलिया तो यह बेल्टा भी खोल देनी तो ये चल देखा कि मोटर आम फ्री बुली पाचे ना तो देले जना पड़े मोटर प्रोब्लेम अच्छे कि कैपेसिटी प्रोब्लेम अच्छे। तो देखो मोटर फ्रीली बुली पाचे तो कन्फर्म है कैपेसिटी 100% प्रोब्लेम अच्छे तो कैपेसिटी चेंज कले ठीक है। तो यह मॉडलटा हूँ WT70C3000RR तो ये सार को वारंटी अच्छे तो वारंटी पार्ट ऑर्डर हो तो पार्ट आसला पर काम हो। ठीक है से जिनसा मगे दूचु आसला आनिक चेंज कर दीजिए। हाँ मुझे